या लोग ना सही कहते हैं कि मददगार नहीं मतलबी बनो, लेकिन मैं तो था दुनिया की बातों अनसुना करने वाला। लेकिन पता है दोस्त, आप किसी की मदद करो बिना किसी मतलब के, बिना किसी उम्मीद के, और जब आपकी बारी हो मदद लेने की और आपको ना सुननी पड़ जाए, तब बहुत सारा तकलीफ होता है। और शायद यही चीज़ है जो मुझे भी मजबूर कर रही है मददगार से मतलबी बनने को। बहरहाल, तुम्हारी क्या सोच है इस बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताना। और मिलते रहेंगे ऐसे ही किसी और वीडियो में।